हाय गाइस, गुड मॉर्निंग। आज काफ़ी सारी यहाँ देख सकते हो आप, सारे पंछी आ चुके हैं। आज काफ़ी सारी फोग है इसलिए दिखाई नहीं दे रहा, बट आई ट्राई। सारे खाना खाने के लिए आ रहे हैं, दूर दूर से उड़ के आ रहे हैं। देख सकते हो आप, देखो। अब इनको है कि मैं जाऊं जल्दी जल्दी, और ये खाने के लिए आ रहे हैं। देखो, अब मैं आपको दिखाऊंगी, मैं हाइड हो जाऊंगी ना। ये देखो पैरेट, इधर पैरेट बैठा है। देखो उड़ के जा। आओ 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 आओ। भैया जा रहे हैं अभी डालने के लिए इनको दाना, इनका दाना पानी। अभी ये आएंगे। ओ देखो कितने सारे बैठे हैं, सारे देख रहे हैं ये जाएं और हम आए। अब चिड़िया, छोटी छोटी चिड़िया। अभी सनराइज हो चुका है। आओ, थोड़ी देर बाद बताते हैं जब आ। अभी सारे धीरे धीरे मैं बताऊंगी जब सारे आ जाएंगे। पैरेट कितना अच्छा लगता है। आई थिंक ये डोमिनेट है अपनी बर्ड्स फैमिली में, किसी को आने नहीं देते पास में। आओ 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 आओ। मेरा ये संसार सारा, मेरा प्यार सारा तेरे ही लिए है। तू है जग में रंग जैसे, रुत में तरंग जैसे।